हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। दोस्तों, ज़्यादा बोलूँगा नहीं आज, क्योंकि आज मैं शेयर करने वाला हूँ आप लोगों से नेचर के कुछ वीडियो फुटेज। नेचर का जो प्रकृति का जो छवि है उसको आज दिखाऊंगा आप लोगों को। नेचर को आप अच्छे से उपभोग कीजिए और एंजॉय कीजिएगा। आज का मौसम भी बहुत अच्छा है, देखते रहिएगा और एंजॉय करते रहिएगा नेचर को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नया ब्लॉग्स।